सरकार खराब दवाएं बनाने वाली कंपनियों के खिलाफ की जाने वाली सभी कार्रवाई का आंकड़ा सार्वजनिक करेगी। इससे कंपनियों पर क्वालिटी सुधारने का दबाव बनेगा। इसकी जरूरत क्यों पड़ी है, जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट। भारत में बनी दवाओं की क्वालिटी पर अमेरिकी और यूरोपियन ड्रग रेगुलेटर अक्सर चेतावनी और अलर्ट जारी करते रहते हैं, पर घरेलू ड्रग रेगुलेटर ने क्या किया, इसकी जानकारी नहीं मिलती। कंपनियां दवाओं की क्वालिटी पर ज्यादा ध्यान दें और सावधानी बरतें। इसके लिए जल्द ही ड्रग रेगुलेटर खराब क्वालिटी की दवाएं बनाने वाली कंपनियों का सारा ब्यौरा सार्वजनिक करेगा। इसमें दवा कंपनी के खिलाफ की गई कार्रवाई जैसे कि पेनल्टी, लाइसेंस रद्द करने, पाबंदी लगाने, दवाओं का स्टॉक जब्त करने जैसी सारी जानकारियां होंगी। अभी दवा कंपनी के नाम, प्लांट और बैच की ही जानकारी सार्वजनिक होती है। ड्रग रेगुलेटर का दावा है कि कंपनी छोटी हो या बड़ी, क्वालिटी के मामले में कोई भी समझौता नहीं किया जाता है। You will find, starting from Eli Lilly to Pfizer, there are examples, and we don't publish it yet on our website. We are going to publish it, but it gives, very bad reputation to good pharma companies. That's why we are not publishing it. दरअसल दवाओं की क्वालिटी का ब्यौरा सार्वजनिक होने से कंपनियों पर अपनी छवि को बचाने का दबाव रहेगा। क्वालिटी पर ध्यान न देने वाली कंपनियों के लिए न सिर्फ घरेलू बल्कि विदेशी बाजारों में भी कारोबार करना मुश्किल होगा। अमेरिकी एफडीए के मुताबिक 83% फैक्ट्रियां ऐसी हैं जहां से बनने वाली दवाएं उम्मीद के मुताबिक होती हैं, लेकिन यूरोप में यह आंकड़ा 98%, अमेरिका में 93%, चीन में 90% और भारत में सिर्फ 83% है। भारतीय ड्रग रेगुलेटर का दावा है कि घरेलू दवाएं किसी भी मामले में कम नहीं हैं। हालांकि कभी क्लिनिकल ट्रायल पर सवाल उठते हैं तो कभी बच्चों की मौत की वजह खराब क्वालिटी की कफ सिरप को बताया जाता है। Still going on, it's not yet proven that it is because of his fault, and we are doing the investigation. We have taken the samples test will come out in the next week probably. विदेशी ड्रग रेगुलेटर्स की घरेलू दवा कंपनियों से बड़ी शिकायत दवाओं के बैक्टीरिया फ्री न होने, दवाओं से जुड़े आंकड़ों का भरोसेमंद न होना और एक दवा के रॉ मटेरियल से दूसरी दवा के प्रदूषित होना जैसे शिकायतें आम हैं, जिसको लेकर कंपनियों की जांच होती रहती है और चेतावनी दी जाती है। ब्रजेश कुमार, जी मीडिया, मुंबई।